his time printing गणेश स्टेचू, गणेश भगवान जी का की मूर्ति प्रिंट हो रही है A-Net A8 3D प्रिंटर के द्वारा। कल रात को A-Net A8 3D प्रिंटर ने गणेश भगवान जी का आइडल बनाए हैं। देख सकते हैं बहुत ही फाइन क्वालिटी है एंड रिजोल्यूशन इसमें 0.1 mm है। इनफिल इज 30% with sort of brim as you can see here। तो देख सकते हैं, मैं चूहे को देख सकता हूँ, भगवान जी का वाहन स्लाइटली इस एरिया में। So thanks for watching।